Hello students, in the previous lecture we discussed making symmetric figures, ink blot devils and inked string patterns. And today we are going to discuss figures with two lines of symmetry and figures with multiple, it means more than two lines of symmetry. So students, let us see that how many lines of symmetry a kite is having. This is the figure of kite. And how you will draw this figure? One of the two set squares in your instrument box has angle of measures 30 degree, 60 degree and 90 degree. आपके ज्योमेट्री बॉक्स में टू सेट ऑफ स्क्वायर्स होते हैं, जिसमें से एक 30 डिग्री, 60 डिग्री एंड 90 डिग्री वाला जो सेट स्क्वायर होगा उसको आप लीजिएगा. आफ्टर दैट प्लेस देम साइड बाय साइड. तो आपके पास टू सेट ऑफ स्क्वायर तो होंगे नहीं सेम टाइप के, तो आप क्या करिएगा, एक बार आप ऐसे रख करके ये फिगर ड्रॉ कर लीजिएगा. आफ्टर दैट इसको इस साइड रख दीजिएगा, उसके बाद फिर से ये फिगर ऐसे आप ड्रॉ कर लीजिएगा. ओके, तो आपको ऐसा ही फिगर मिल जाएगा और वो फिगर होगा काइट का. ठीक है, तो अब हम चेक कैसे करेंगे दैट हाउ मेनी लाइंस ऑफ सिमेट्री ए काइट इज हैविंग. तो देखिए यहाँ पे हमने ये बीच से जो लाइन ड्रॉ किया है, दिस लाइन, दिस लाइन इज डिवाइडिंग द टू पार्ट्स ऑफ दिस काइट इन इक्वल आइडेंटिकल पार्ट्स. सो दिस इज द लाइन ऑफ सिमेट्री. ये क्या है, सिमेट्रिकल लाइन है बेटा. दिस इज द लाइन ऑफ सिमेट्री बिकॉज इट इज डिवाइडिंग द टू पार्ट्स इक्वल एंड आइडेंटिकल. नाउ चेक इज दिस इज द लाइन ऑफ सिमेट्री. नो, दिस इज नॉट द लाइन ऑफ सिमेट्री. Because if you will draw this line, then this side will not cover this side exactly. That's why this is not the line of symmetry. So we got only one line of symmetry, that is this line. This is the line of symmetry. So students, can you tell me how many lines of symmetry a kite is having? That is one. Only one line of symmetry a kite is having. Now let us check about rectangle. Take a rectangular sheet like a postcard or any rectangular sheet you can take. Fold it once lengthwise so that one half fits exactly over the other half. तो आपको एक sheet लेना है, उसको along length आपको fold कर देना है. This is the first fold. And when you will fold it, then you will see that the first half fits exactly over the other half. ये इसको पूरा पूरा cover कर लेगा. Students, can you tell me this is the line of symmetry? Yes, this is the line of symmetry. Why? Because it is dividing this rectangular sheet into two equal and identical parts. That's why this is the line of symmetry. Now open it up now and again fold on its width. तो हम इसको open करेंगे और हम इसको along width fold करेंगे, तो हमको another line of symmetry मिल जाएगी. This is on second floor. तो ये हमारा second line of symmetry हो गया और ये हमारा first line of symmetry हो गया. So can you tell me how many lines of symmetry a rectangle have? Two line of symmetry. Your answer will be a rectangle have two line of symmetry. A cut from double fold. A cut from double fold. आपको इसमें क्या करना है? Take a rectangular piece of paper. आपको एक rectangular piece of paper लेना है. Then fold it once and then once more. आपको आपने ये sheet लिया. आपने इसको एक बार में fold कर दिया. इसके ऊपर से फिर से एक जाएगा. आफ्टर दैट आपको इसको फिर से फोल्ड कर देना है. ठीक है, दो बार इसको फोल्ड करोगे आप. आफ्टर दैट व्हाट यू हैव टू डू, ड्रॉ सम डिजाइन एज शोन इन द फिगर. आपको यहाँ पे देखिए कोई डिजाइन करके इसने कट किया हुआ है. आफ्टर दैट कट द शेप ड्रॉन एंड अनफोल्ड द शेप. देन स्टूडेंट्स
After doing this, you will get a symmetrical figure. And what you have to do here, at least two symmetric figure you will cut from here, and you will paste it on your classwork copy. क्या करोगे? पहले एक rectangular sheet लोगे, उसको एक बार fold करोगे. After that फिर से fold कर दीजिएगा, two time fold करिएगा. उसके बाद उस पर कोई डिजाइन बना करके आप कट कर लीजिएगा. उसके बाद आप देखोगे कि आपको कोई सिमेट्रिकल फिगर मिलेगा. आफ्टर दैट यू फाइंड आउट दैट हाउ मेनी लाइंस ऑफ सिमेट्री यू आर गेटिंग ऑन दैट फिगर. लेट अस अंडरस्टैंड फिगर्स विद मल्टीपल. मल्टीपल मतलब मोर देन टू लाइंस ऑफ सिमेट्री. नाउ हियर वी विल अंडरस्टैंड हाउ मेनी लाइंस ऑफ सिमेट्री अ स्क्वायर इज हैविंग. सो स्टूडेंट, व्हाट यू हैव टू डू हियर, टेक अ स्क्वायर पीस ऑफ पेपर एंड फोल्ड इट इन टू हाफ वर्टिकली. आपको एक स्क्वायर लेना है. स्क्वायर आपको पता है कि चारों साइड इक्वल होती हैं. उसके बाद आपको वर्टिकली इसको फोल्ड कर देना है. आफ्टर दैट फोल्ड इट अगेन इन टू हाफ हॉरिजेंटली. सेकेंड टाइम में आपको क्या करना है, हॉरिजेंटली फोल्ड कर देना है. ठीक है, तो हमारी ये हो गई फर्स्ट लाइन ऑफ सिमेट्री. फिर हमने सेकेंड लाइन ऑफ सिमेट्री मिल गई हमें. फिर थर्ड स्टेप में क्या करोगे आप, डायगोनल के अलोंग आप इसको फोल्ड करोगे. फिर फोर्थ स्टेप में सेकेंड डायगोनल के अलोंग आप इसको फोल्ड कर दोगे. देन स्टूडेंट्स, हाउ मेनी लाइन ऑफ सिमेट्री यू गॉट इन अ स्क्वायर? वन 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 वन. इट मीन्स टोटल फोर लाइन ऑफ सिमेट्री यू विल गेट इन अ स्क्वायर. यहां से काउंट कर सकते हो, वन टू थ्री एंड दिस इज फोर. सो स्टूडेंट्स, अ स्क्वायर हैज फोर लाइन्स ऑफ सिमेट्री. नाउ लेट अस टॉक अबाउट इक्विलैटरल ट्राइंगल. इक्विलैटरल ट्राइंगल क्या होता है? अ ट्राइंगल हुज ऑल थ्री साइड्स इक्वल एंड ऑल एंगल्स आर इक्वल. इक्विलैटरल ट्राइंगल में तीनों साइड्स इक्वल होती हैं और जो तीनों एंगल्स होते हैं वो 60 डिग्री के होते हैं. अब आपको फाइंड करना है कि एक इक्विलैटरल ट्राइंगल में कितनी लाइंस ऑफ सिमेट्री होती है. तो कैसे फाइंड आउट करोगे बेटा? पहले आप लोग इसको यहां से फोल्ड कर दीजिए, बिल्कुल मिडल से. तो आप देखोगे ये वाला पार्ट इसको एग्जैक्टली कवर कर लेगा. सो दिस विल बी अ लाइन ऑफ सिमेट्री. दिस इज द फर्स्ट लाइन ऑफ सिमेट्री. नाउ ट्राई टू मेक अनदर फोल्ड. अगर आप इसको यहां से फोल्ड करोगे तो आपको ये भी एक लाइन ऑफ सिमेट्री मिलेगा. क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये पार्ट और ये पार्ट दोनों इक्वल डिवाइड हो जाएंगे. तो ये हमारा सेकेंड लाइन ऑफ सिमेट्री मिल गया आपको. अब आप इसको बीच से बिल्कुल फोल्ड कर दीजिए. तो आप क्या देखोगे, यहाँ पे हमको ये पार्ट और ये पार्ट बिल्कुल इक्वल मिलेगा. तो ये हमारा थर्ड लाइन ऑफ सिमेट्री हो गया. सो स्टूडेंट्स, एन इक्विलैटरल ट्राइंगल हैव थ्री लाइन ऑफ सिमेट्री. सो स्टूडेंट्स, वी नो दैट प्रैक्टिस मेक्स अस परफेक्ट. लेट अस ट्राई टू सॉल्व सम क्वेश्चंस व्हिच आर गिवन हियर. दीज क्वेश्चंस आर ऑफ एक्सरसाइज 13.2. क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, फाइंड द नंबर ऑफ लाइन्स ऑफ सिमेट्री फॉर ईच ऑफ द फॉलोइंग शेप्स. आपको जो शेप्स दिए हैं उसमें आपको लाइन्स ऑफ सिमेट्री ड्रॉ करना है और आपको फाइनली राइट कर देना है दैट हाउ मेनी लाइन्स ऑफ सिमेट्री यू गॉट इन द फिगर. द सेकेंड क्वेश्चन, कॉपी द ट्राइंगल इन ईच ऑफ द फॉलोइंग फिगर्स ऑन स्क्वायर्ड पेपर. आपको ये जो फिगर्स दिए हैं ट्राइंगल के, इसको स्क्वायर्ड पेपर पे ड्रॉ करना है. स्क्वायर्ड पेपर नहीं तो आप ग्राफ पेपर पे ड्रॉ कर लीजिए. इन ईच केस ड्रॉ द लाइन्स ऑफ सिमेट्री इफ एनी एंड आइडेंटिफाई द टाइप ऑफ ट्राइंगल. सम ऑफ यू मे लाइक टू ट्रेस द फिगर्स एंड ट्राई पेपर फोल्डिंग फर्स्ट. आप जो है इन फिगर्स को पेपर फोल्डिंग करके भी फाइंड आउट कर सकते हो कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री होगी. तो यहां पे देखिए, दिस फिगर, दिस इज एन आइसोसेलेस ट्राइंगल. सो स्टूडेंट्स, हियर यू विल गेट वन लाइन ऑफ सिमेट्री. एंड दिस गिवन फिगर इज ऑल्सो लुकिंग लाइक आइसोसेलेस ट्राइंगल. सो हियर यू विल गेट वन लाइन ऑफ सिमेट्री अगेन. एंड दिस फिगर इज अ राइट एंगल ट्राइंगल. सो स्टूडेंट्स, हियर यू विल गेट वन लाइन ऑफ सिमेट्री एंड फ्रॉम हियर यू विल गेट
the line of symmetry. It will divide this line into two equal parts. What about this figure? The given triangle is an scalene triangle. और स्केलन ट्राइंगल क्या होता है, जिसमें तीनों साइड्स अनइक्वल होती, कोई भी साइड्स इक्वल नहीं होती है. सो हियर देयर इज नो लाइन ऑफ सिमेट्री. थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.